बदलापूर येथील विद्यार्थिनीवर झालेल्या अत्याचाराच्या घटनेच्या निषेधार्थ चा महाविकास आघाडीच्या वतीने आज वर्धा शहरातील शिवाजी महाराज चौकातून शासनाच्या विरोधात मोर्चा काढण्यात आलाय गृहराज्यमंत्र्यांच्या राजीनाम्याची मागणीही यावेळी करण्यात आली पुर में जो एक चिमुकली बच्ची पे जो अत्याचार हुआ उसके निषेध में आज वर्धा की जनता ने जन आक्रोश मोर्चा निकाल के निषेध किया है आ, महाविकास आघाड़ी के सरकार ने महाविकास आघाड़ी ने महाराष्ट्र बंद की घोषणा की थी पर आ, जो सत्ताधारी है इन्होंने षड्यंत्र करके कोर्ट में जाके उच्च न्यायालय का निर्णय लाया और उसके बाद में बंद नहीं होगा ये न्यायालय का निर्देश था तो हम न्यायालय का आदर करते हुए हमने बंद जो है हमारे नेताओं ने पीछे लिया है पर फिर भी हम ताकत से रास्ते पे आज उतरे हैं हम काली पट्टियाँ बांध के हम निदर्शन करने के लिए कि बा संविधान को किस तरीके से कुचला जा रहा है आज यहाँ के अभी की जो सत्ताधारी सरकार है इनके सामने न्याय मांगने के लिए आंदोलन करना भी एक तरीके से गुण की सुरक्षा की जवाबदारी ये सरकार की है और सरकार ने लेने को ना अगर सरकार ये सुरक्षा की जवाबदारी नहीं ले सकती तो तत्काल ये सरकार बर्खास्त होने को ना ये हमारी मांग है और ये लेके हम रास्ते पे उतरे हैं और देवेंद्र फडणवीस इन्होंने राजीनामा देने को ना सबसे ज्यादा महिला अत्याचार ये देवेंद्र फडणवीस गृह मंत्री है इनके कार्यकाल में हुए है इसकी जवाबदारी स्वीकारते हुए उन्होंने तत्काल राजीनामा देने को सरकार